मैं हूँ रोमन रेंस और मैं हूँ ब्रॉक लेसनर और मैं हूँ ग्रेट खली। चलो देखते हैं किसमें कितना है दम। मैं अमेरिका से बिलोंग करता हूँ और मैं भी अमेरिका से बिलोंग करता हूँ, लेकिन मैं तो इंडिया से बिलोंग करता हूँ। तो यार इंडिया वालों कर दो लाइक और दिखा दो अपना दम। मैं WWE का नंबर 1 रेसलर हूँ और मैं इंडिया का सबसे बड़ा रेसलर। चल अब तू भी बता दे। लेकिन मैं तो कुछ खास नहीं। मेरा वेट है 120 किलोग्राम और मेरा तो तेरे से 10 किलो ज्यादा 130 किलोग्राम, लेकिन मेरा तो सबसे ज्यादा 157 किलोग्राम। मैं 6 बार वर्ल्ड चैंपियन बन चुका हूँ और मैं 10 बार वर्ल्ड चैंपियन रह चुका हूँ, लेकिन मैं तो सिर्फ 2 बार। वैसे इन तीनों में से आपको कौन पसंद है कमेंट करो।